نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن كان ميتا فحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس صدق الله العظيم حضرت مولانا فضل الرحیم مجددی صاحب دامت برکاتہم حضرت مولانا ضیاء الرحیم مجددی صاحب حفظہ اللہ حکیم اسلام اللہ صاحب حضرت مولانا نصیب الدین صاحب پروفیسر سمدانی صاحب اور میرے عزیز راجونشی صاحب اور اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے علماء کرام ہمارے سامنے بیٹھے ہوئے نہایت قابل احترام حاضرین اور خواتین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حضرت مولانا فضل الرحیم مجددی صاحب دامت برکاتہم نے نہایت گرم موسم میں اور نہایت سنجیدہ موضوع پر یہ پروگرام منعقد کیا ہے اس اخلاص کے لیے اور اس محنت کے لیے تو آپ کو اللہ سے اجر ملے گا لیکن یہ پیغام دیتا ہے اس امت کو کہ جب تک محنت سندھرش مقابلہ اور اسٹرگل نہ کرے وہ زندگی کی مشکلوں پر قابو نہیں پا سکتے اندھیری راتوں میں رونے والوں جگر کے خون سے دیے جلاؤ زمانہ دیکھے گا کہ تم کو اگر کہیں ہو گیا سکے گا یہ خونی جگر جب تک آپ نہیں جلائیں گے زمانے میں آپ کو کامیابی ملے گی نہیں میں نے قرآن کریم کی ایک آیت تلاوت کی اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ کیا وہ شخص جو مردہ تھا ہم نے اس کو زندہ کر دیا اور اس کے ہاتھ میں ہم نے روشنی تھما دی وجعلنا له نورا یمشی به فی الناس اس روشنی کے ذریعے وہ لوگوں کے اندر چلتا ہے پھرتا ہے اپنی راہیں دیکھتا ہے منزل تک پہنچنے کی کوشش کرتا ہے تمام مثلہ فی الظلمات لیس بخارج منہا کیا اس آدمی کو تم سمجھتے ہو اس کے برابر کہ جو ابھی تک اندھیرے میں پڑا ہوا ہے تاریکی میں ڈوبا ہوا ہے ڈارکنیس میں ہے اور اس اندھیرے سے نکل ہی نہیں پا رہا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علم والا زندہ ہے اگرچہ وہ مر بھی جاتا ہے جسمانی طور پر مر جاتا ہے مگر روحانی علمی اور تاریخی طور پر وہ زندہ ہے لیکن جو علم نہیں ہے جو جاہل ہے وہ مردہ ہے اگرچہ ان کو چلتا پھرتا نظر آتا ہے العالم حی ولو کان میت والجاہل میت ولو کان حی علم زندگی ہے اور جہالت موت ہے قرآن نے یہ فلسفہ دیا آپ کو کہ علم زندگی ہے اور جہالت موت ہے زندہ کس کو کہتے ہیں بھائی اور مردہ کس کو کہتے ہیں دو علامتیں ہیں آپ سمجھ سکتے ہیں کہ زندہ کون ہے اور مردہ کون ہے زندہ انسان کو دیکھیں گے آپ چل رہا ہے پھر رہا ہے کام کر رہا ہے حرکت کر رہا ہے لیکن مردہ انسان حرکت نہیں کرتا مردہ انسان چلتا نہیں ہے اس کو لوگ چارپائی پہ ڈال کر کے لے جاتے ہیں خود نہیں چلتا مردہ انسان خود نہاتا نہیں ہے دوسرے لوگ اس کو غسل دیتے ہیں مردہ انسان خود کروٹ نہیں بدلتا دوسرے لوگ اس کو کروٹ دیتے ہیں یہی حال قوموں کی زندگی اور موت کا ہے جو قوم خود سے حرکت میں آتی ہے وہ زندہ ہے اور جس قوم کو دوسرے لوگ حرکت دیتے ہیں وہ مردہ ہے جو قوم خود اپنے اور ارادے عمل سے اپنا ایجنڈا بناتی ہے وہ زندہ ہے اور جس قوم کو دوسری قومیں ڈکٹیٹ کرتی ہیں وہ مردہ ہے
जिंदा और मुर्दा की एक दूसरी अलामत मैं बताता हूँ। किसी नदी में अगर कोई बॉडी तैरती हुई नजर आ रही है, पानी के बहाव पर आ रही है, तो आप समझेंगे कि लाश है, ये बॉडी है जो बहती हुई आ रही है। लेकिन जब बहाव के खिलाफ कोई आदमी तैर रहा हो तो आप ये कहते हैं कि नहीं, ये मुर्दा नहीं है, जिंदा है जो बहाव के खिलाफ तैर रहा है। कौमी जिंदगी में यही जिंदगी और मौत की अलामत है। अगर आप हालात के दबाव में बह गए तो आप मुर्दा हैं, और अगर हालात के खिलाफ आपने जद्दोजहद की तो आप जिंदा हैं। हजरत मौलाना फजलुर रहीम मुजद्दी साहब, अल्लाह करे के हर सूबे में एक मुजद्दी साहब पैदा हो जाए जो इस कौम को हालात के बहाव के खिलाफ संघर्ष करना सिखा। जिसको जोश ने कहा था कि है सोई हुई कौम के बेदार जवानों, है हिम्मत फरजाना के जरी निशानों, सौ बात की एक बात है इस बात को मानो, और जीने का जो अरमान है तो मौत की ठानो। बेगर्फ हुए कोई उभरता ही नहीं है, जो बात में मरता है वो मरता ही नहीं है। घूमे ना अगर चाक तो सागर नहीं बनते, तरसे ना अगर संग तो पैकर नहीं बनते, भड़के ना अगर आग तो अगर नहीं बनते, तरसे ना अगर संग तो पैकर नहीं बनते। जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे, मुसलसल जद्दोजहद नहीं करेंगे, जिंदगी की मुश्किलात पर काबू पा नहीं सकेंगे। ये जद्दोजहद करना मौलाना जो आपको सिखा रहे हैं, काश पूरी कौम का जज्बा ये बन जाए। मेरे दोस्तों, कुरान करीम ने जो आपको नॉलेज दिया वो ये कि जिंदगी का फलसफा इल्म है, और इल्म के साथ ईमान जुड़ा हुआ। इस इल्म के लिए दो तरीके अख्तियार किए। एक तरीका तो वो है कि जो अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से वही की शक्ल में नाज़िल हुआ, जिसको हम उलमा इल्म बिल वही कहते हैं। और दूसरा तरीका वो है कि जो हमने साइंस के जरिए, हवास के जरिए, तजर्बे के जरिए, एक्सपेरिमेंट के जरिए, इन्फेरेंस के जरिए हासिल किया, जिसको हम इल्म बिस्वाई कहते हैं। अल्लाह तबारक व ताला ने इन दोनों उलूम का सरचश्मा कुरान करीम को बनाया। मैं यहाँ एक मिसाल देता हूँ। स्कूल से जुड़े हुए लोग भी बड़ी तादाद में हमारे सामने हैं, और ये खादिम भी एजुकेशन से जुड़ा हुआ है। पूरे हिंदुस्तान में साइंस डे मनाया जाता है, किसकी याद में? कोई बच्चा बता सकता है? हिंदुस्तान में साइंस डे स्कूलों में मनाया जाता है सर सी वी रमन की याद। रमन हमारे हिंदुस्तान का काबिल फख्र साइंटिस्ट था। 1930 में जिसको नोबेल प्राइज दिया गया, और किस बात पे दिया गया नोबेल प्राइज? सर सी वी रमन मद्रास से लंदन का सफर कर रहे थे पानी के जहाज से। उन्होंने देखा अपनी कश्ती पे, अपने जहाज पे बैठे हुए जब समंदर पे जा रहे थे, तो उन्होंने आसमान की तरफ देखा और ये सोचना शुरू किया कि ये आसमान का रंग नीला क्यों है? आसमान का रंग लाल भी तो हो सकता था, ये पीला भी तो हो सकता था, ये सफेद भी हो सकता था, ये आसमान का रंग नीला क्यों है? ये सोचना शुरू किया। सफर तमाम हुआ, अफर्ट में उन्होंने पूरे 9 साल तजर्बे किए, और तजर्बा ये किया कि जब किसी शफाफ चीज पे, ट्रांसपेरेंट पे रोशनी की किरण पड़ती है, तो उसके जाविया कायमा से, जिसको परपेंडिकुलर कहते हैं, एक खास किस्म की रोशनी निकलती है जो उसकी पहचान में मदद देती है। ये दरियाफ्त थी सर सी वी रमन की। इससे चीजों की पहचान में मदद मिलती है, ये रमन इफेक्ट कहलाया। केमिस्ट्री की दुनिया ने रमन ने इनकलाब बरपा कर दिया।
सिर्फ एक थ्योरी की जांच जिस पर 9 साल लगे उसके। ये बात कहां से शुरू हुई कि समंदर में उन्होंने सोचना शुरू किया कि यह आसमान नीला क्यों है। यह सोच आदमी की, यह फिक्र, यह मुशाहिदा, यह तजर्बा उसने वहां तक पहुंचाया कि सर सी वी रमन दुनिया के टारगेटिंग पर्सनालिटी केमिस्ट्री की दुनिया में बन गए। और आज भी ये जो थ्योरी है, ये जो फ्रीक्वेंसी है, इसको रमन फ्रीक्वेंसी कहते हैं और जिसको हम साइंस की इस्तेमाल में रमन इफेक्ट कहते हैं। उसी साइंस की याद में पूरे हिंदुस्तान में हम साइंस डे बनाते हैं। कुरान करीम ने ये एक अप्रोच आपको दिया था। मुसलमानों ने जमाने तक जब इस अप्रोच को याद रखा दुनिया की इल्मी इमामत की, लेकिन जब मुसलमानों ने इसको छोड़ दिया तो तरक्की की मंजिलों से, इमामत की सीढ़ियों से नीचे गुजर गए। कुरान करीम कहता है कि इन फी खल्क السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فاحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والارض لآية لقوم يعقلون। कुरान एड्रेस कर रहा है, अल्लाह तबारक व तआला एड्रेस कर रहा है इंसानों को, पूरे ह्यूमन रेस को, पूरे ह्यूमन बीइंग को, ह्यूमन सोसाइटी को। वो कहता यह है कि नफी खल्क समावाति वल अर्ज, सुनो इस कायनात के क्लासरूम में जो लोग भी बैठे हैं, कान वाले, अक्ल वाले, सुनो आसमानों जमीन की पैदाइश में, इन नफी खल्क समावाति वल अर्ज, तह बतह आसमानों में और जमीन की पैदाइश में और उन कश्तियों में जो तुमको लेके, तुम्हारा बोझ लेके समंदरों में चलती हैं, उनमें कश्तियों में, और उस बारिश ने जो अल्लाह आसमान से बरसाता है जिससे मुर्दा जमीन जिंदा हो जाती है, फिर उसमें जानवर जो है इतने किस्म किस्म के, उस जानवरों में, फिर उन बादलों में, फिर उन हवाओं में, इन तमाम कायनात की ठोस हकायक में लायत लकौमी आकलून निशानियां हैं, मगर उन लोगों के लिए जिनके पास अक्ल है। अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया के अंदर तजर्बाती उलूम के लिए फिक्र मुशाहिदा और उससे अखज़ नतायज को, यानी ऑब्जर्वेशन, एक्सपेरिमेंटेशन और इंफरेंस को तालीम का बुनियादी मकसद करा कहा। अगर तुम ये देखोगे, अगर गौर करोगे तो तुम्हें कायनात के हकायक मालूम होंगे। जिन लोगों ने इस उसूल को, इस प्रोसेस को अपनाया वो दुनिया में कामयाब हुए, और जिन लोगों ने इस प्रोसेस को नज़रअंदाज कर दिया वो दुनिया में ताबीर और तरक्की की मंजिलों से नीचे दौड़ा गया। सर सी वी रमन का पूरा जो जर्नी ऑफ नॉलेज है, इल्म का जो सफ़र है, वो इसी मुशाहिदे पर बनती है। इस जमाने तक मुसलमानों ने दुनिया को बड़े बड़े साइंटिस्ट दिए, लेकिन फिर हमने क्या किया, फिर हमने तकसीम कर दी अपने आप में कि ये दुनिया का इल्म है, ये दीनी इल्म है। तजर्बे, मुशाहदे और अपने नतज को हमने साइंस के और कॉलेजों के और यूनिवर्सिटियों के, स्कूलों के हवाले कर दिया, और सिर्फ याद करने को, मसाइल को, आयात को अपने दिन में ले लिया। दोनों पार्ट था हमारे इस्लाम। मेरे दोस्तों, नतीजा क्या हुआ कि इस इल्म की दोई ने हमें कहीं का नहीं रखा। वो जो इमामत थी हमारी छिन गई और हमने इस पर कनात कर लिया कि अब दो रकत की इमामत ही हमारे हिस्से में आ जाए तो ये बहुत। हज़रत मौलाना फजलुर रहीम मुजद्दिदी साहब ने जो ये आवाज़ दी है कि अपनी इल्मी विरासत के साथ दुनिया की विरासत को हासिल करो, ये तुम्हारी मीरास है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हिकमत मोमिन की मताए गुमशदा है, वो जहाँ उसको पाएगा हासिल कर लेगा। हिकमत क्या है, ये दानाई क्या है, जो राजी आपने पैदा किया था, जो इब्ने सीना आपने पैदा किया था, जो ज़हरावी आपने पैदा किया था, जो डॉक्टर्स, इंजीनियर्स आपने पैदा किए थे, जो साइंटिस्ट आपने पैदा किए थे, वो सब खो गए। अब वो यूरोप में मिलते हैं, अमेरिका में मिलते हैं, उस निज़ाम तालीम में मिलते हैं जो निज़ाम तालीम आपके यहाँ वेस्टर्न एजुकेशन कहलाता है। ये मोमिन की मताए गुमशुदा है, इनकी मीरास नहीं है, ये हमारी मीरास है, हमें इनको हासिल करना है। लेकिन इनको हासिल करने के लिए जो हमारी ग्राउंड रियलिटी है उनको भी समझना होगा। दो चीज़ें हैं इल्म के मामले में, एक है तलब, एक है रसद। तलब का मतलब है
और असत का मतलब क्या है ये मैं आपको बताता हूँ। माशियात की इस्तेमाल में यही दो चीज़ें इस्तेमाल होती हैं, एक है डिमांड, एक है सप्लाई। आप स्कूल खोल दीजिए, आपके बच्चों में शौक ही नहीं है स्कूल पढ़े रह जाएंगे। खोल दीजिए आप स्कूल, कॉलेज खोल दीजिए, आपने सप्लाई तो दे दी लेकिन डिमांड ही नहीं है। आपके बाजार में हजारों रुपए के जूते आ जाएं, लोगों के पास खरीदने के लिए पैसे नहीं है, दुकान आपकी फेल हो जाएगी। आप बहुत अच्छे अच्छे स्कूल कायम कर लीजिए लेकिन लोगों के अंदर तालीम की तलब नहीं है, शौक नहीं है, तो आपके तालीमी इदारे फेल हो जाएंगे। मौलाना फरमा रहे थे अब बड़ी अहम बात कि मुसलमानों ने गुर्बत की वजह से तालीम पर असर डाला, इसमें कोई दो राय नहीं, लेकिन मैं यहाँ दो मिसालें देता हूँ। मैं बनारस गया और आजमगढ़ गया, मैंने देखा कि दोनों जगहों पर मुसलमानों में खुशहाली पाई जाती है लेकिन फिर भी तालीम का तनासब उनके अंदर बहुत था। तो मैंने कहा भाइयों तुमने एक ऐसी मिसाल दी है कि पूरे हिंदुस्तान में मैं घूम घूम के बयान करूंगा और इस नज़रिए को फेल करूंगा कि गुर्बत की वजह से मुसलमान तालीम हासिल नहीं करते, इसलिए कि तुमने साबित कर दिया है कि तुम्हारे पास पैसे हैं फिर भी तुम्हारे बच्चे जाएंगे। हुआ क्या है, इस मालदारी ने लोगों को मुतमईन कर दिया अपनी हालत के, हम जहाँ जैसे हैं ठीक है, बच्चों के पास मोटरसाइकिल है, बाप के पास जो दुकान है मकान है, खुशहाली है, क्या जरूरत है तालीम हासिल करने की। तो ये शौक, ये वलवला सिर्फ उन बच्चों में नहीं पैदा करना है कि जिनके माँ बाप गरीब हैं, बल्कि उन माँ बाप के अंदर भी पैदा करना है, उन बच्चों में भी पैदा करना है जिनके अंदर दौलत है, जिनके अंदर पैसा पाया जाता है। लोगों ने पैसे को इन्वेस्ट नहीं किया, डेड मनी बना दिया, दीवारें उठा रहे हैं, पत्थर लगा रहे हैं, और राजस्थान के लोग तो कीमती पत्थर पूरी दुनिया में बेचते हैं। मुसलमानों ने अपने पैसे को पत्थरों में तब्दील कर दिया, अगर ये तालीम में तब्दील किया होता तो ये इन्वेस्ट होता, अब तो ये डेड मनी बन गई तुम्हारी। मैं इलाहाबाद से बॉम्बे जा रहा था, ह्यूमन वैल्यूज पर मेरी एक गुफ्तगू थी अंजुमन इस्लाम मुंबई में, एक नौजवान मेरे साथ उस ट्रेन में सवार हुआ जिसका नाम था पीसी श्रीवास्तव। मैंने देखा कि उसके हाथ में एक इंजीनियरिंग की किताब है, इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग की, और वो मुसलसल पढ़ रहा है। मुझे उस नौजवान से दिलचस्पी हुई। सुबह नाश्ते पे जब हम लोग बैठे राजधानी में थे तो मैंने उससे पूछा कि तुम अपना नाम बताओगे, उनका नाम मेरा पीसी श्रीवास्तव है। मैंने कहा क्या करते हो, उन्होंने कहा कि मैं इंजीनियर हूँ। कहाँ हो, मुंबई में। मैंने कुछ अपने बारे में बताओगे, उनका मैं बलिया का रहने वाला हूँ और मेरे पास पैसे नहीं थे इतने के मैं तालीम हासिल करता, तो मेरे बाप ने 1.5 बीघे ज़मीन मेरे लिए बेच दी और मैंने हाई स्कूल में जब 80% नंबर हासिल किए तो मेरे यहाँ खुशियाँ हुई। और फिर मैंने उस पैसे से जो 1.5 बीघे ज़मीन मेरे लिए बेची गई उससे तालीम हासिल की, इंजीनियर हुआ और अब मैं बॉम्बे में एक फर्म में मुलाजिम हूँ। मेरे ऑफिसर बहुत एक नेक आदमी है, रेहान अंसारी उनका नाम है, मुझे हौसला देते हैं कि बेटा और काम करो, तुम आगे जाके बढ़ो। अब मैं अमरीका जाऊंगा, पहला काम ये करूंगा कि अपने बाप की बेची हुई ज़मीन को ख़रीदूंगा और उसके बाद मैं आगे बढ़ूंगा। ये जो जज्बा है कि हम तालीम हासिल करने के लिए कुर्बानी दें और माँ बाप में ये जो जज्बा है कि अपने बच्चों को आगे बढ़ाने के लिए हम कुछ कुर्बानी दें, ये मुसलमानों में मशहूर है। मौलाना ने ग्राफ दिखाया कि कंसंट्रेशन जहाँ होगा क्वालिटी एजुकेशन कम हो जाएगी। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, जिस घर में आपके 6-7 बच्चे हैं, पड़ोस के रिश्तेदार भी आ गए, शाम को अपने बच्चों को आप पढ़ा नहीं सकते, बच्चे शोर मचाएंगे, कंसंट्रेशन नहीं होगा। मैं कभी कभी ये देखता हूँ कि मुसलमानों के यहाँ मेहमान आ जाते हैं शाम को, बाप तो बैठ गए आप मेहमानों को इंटरटेन करने के लिए और माँ चलेगी बावर्ची खाने में उनकी चाय और नाश्ते का इंतजाम करने के लिए, बच्चा गाफिल हो गया किताब से। माँ बाप से जो हमको इंस्पिरेशन मिलना चाहिए, जो मदद मिलनी चाहिए, वो मुसलमान बच्चों को नहीं मिलती। श्रीवास्तव साहब ये यहाँ हमारे राजवंशी साहब मौजूद हैं, ये अल्लाह करे कि तरक्की करें और पार्लियामेंट में ये सेक्रेटरी के अहदे तक जाएँ, हमारी दुआ है इनके लिए। हिंदुस्तान में जितने बड़े बड़े सेक्रेटरीज हैं आप उनसे वक्त लीजिए, कोई वक्त नहीं देगा आपको, मुद्दतों आपको चक्कर लगाना पड़ेगा, लेकिन इन सेक्रेटरीज के लिए अपने बच्चों के लिए पूरा वक्त है। ये जजेस हजरात
जो संधानी साहब कल कह रहे थे कि दुनिया में अगर कोई पावरफुल हस्ती है तो जज की है जो प्राइम मिनिस्टर तक को जो जेल भिजवा सकते हैं। आपके लिए वक्त नहीं है इनके पास, अपने बच्चों के लिए इनके पास वक्त है, लेकिन आपको अपने बच्चों के लिए वक्त नहीं है। होटल में गप करने के लिए वक्त है, दोस्तों के लिए वक्त है, बच्चों के लिए आपके पास वक्त नहीं है। सैयद हामिद साहब यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर हुआ करते थे, वो ये कहा करते थे कि मुस्लिम उम्मत की हालत यह है कि बाप गाफिल है और माँ जाहिल, बाप गाफिल है और माँ जाहिल है, ये दोनों सूरत हाल में आपके बच्चे तालीम हासिल नहीं कर पाएंगे। तो मेरे अजीजों और मेरे दोस्तों, सबसे बुनियादी जिम्मेदारी ये है कि माँ बाप तैयार हो जाएं जो अपने बच्चों को पढ़ाना है। एक आदमी गड्ढा खोद रहा था, वो गड्ढा खोदता हुआ जाता था, दूसरा आदमी उधर से आता था गड्ढा भर देता था। एक शख्स ने कहा आकर के कि भाई तुम दोनों पागल लगते हो मुझे, एक आदमी गड्ढा खोदता है दूसरा आदमी गड्ढा भर देता है, ये माजरा क्या है? तो उनका भाई साहब हम पागल नहीं हैं, हम तीन आदमी थे, एक का काम था गड्ढा खोदना, दूसरे का काम था पौधे लगाना, तीसरे का काम था गड्ढा भरना, हम दोनों गड्ढा खोदने वाले भरने वाले तो मौजूद हैं, पौधा लगाने वाला शायद ये असातिज़ा मौजूद हैं, ये क्लासरूम मौजूद हैं, ये बच्चे मौजूद हैं, लेकिन ये माँ बाप जो पौधा लगाते हैं वो गायब हो गए तालीमी निज़ाम से, बच्चे कामयाब नहीं। तो ये जो आपने रसद पैदा की, स्कूल फराहम कर दिया, ये बहुत बड़ा कारनामा है। ऐसे मोहसिन लोग कम मिलते हैं दुनिया के अंदर जो लोगों के लिए जीना सीखें, दूसरे लोगों के लिए कुछ कर करके जाएं। सर सैयद के ज़माने के सब लोग मर गए, कोई उनको जानता नहीं, लेकिन सर सैयद आज जिंदा इसलिए है कि वो कौम के लिए कुछ कर गए। हम तो कहते हैं सर सैयद के लिए तुम्हें कहता है मुर्दा कौम, तुम जिंदों के जिंदा हो, तुम्हारी नेकियां बाकी, तुम्हारी खूबियां जिंदा, तुम्हारी खूबियां जिंदा, तुम्हारी नेकियां बाकी। जो दूसरों के लिए जीता है वो जिंदा रहता है, और जो सिर्फ अपने लिए जीता है वो मर जाता है। लेकिन ये काम पूरा नहीं होगा जब तक पौधा लगाने वाले लोग साथ ना आए, और वो माँ बाप हैं। माँ बाप के लिए पेरेंट्स की मीटिंग सिर्फ स्कूलों में नहीं होनी चाहिए, एनजीओज को भी मीटिंग करनी चाहिए कि आपका तआवुन, आपके बच्चों का तआवुन स्कूलों को क्यों नहीं मिलता। मैं देखता हूँ कि हमारे अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के इलाके में क्रिश्चियंस का स्कूल है आवर लेडी ऑफ फातिमा, ये मुसलमान हो या हिंदू हो या क्रिश्चियन हो, हाथ जोड़कर प्रिंसिपल के सामने खड़े रहते हैं, लेकिन हम भी एक स्कूल चलाते हैं। हमारे स्कूलों में मुसलमान माँ बाप को बुलाते रहिए, आप वहाँ करके इस सोच को बदलने की ज़रूरत है। आपका तआवुन चाहिए आपके बच्चों को, अगर आपके बच्चों को आपका तआवुन नहीं मिला तो ये एजुकेशन का काम आगे नहीं बढ़ेगा। मेरे दोस्तों, हिंदुस्तान के अंदर हमें शिकायत है, जैसा कि कल रात मैंने कहा कि हम लोग या तो तबर्रा करते हैं या मातम करते हैं, मातम अपनी हालत पर, तबर्रा हुकूमत के निज़ाम पर। लेकिन मैं आपको एक बात पूछता हूँ, अभी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के 10+2 का रिजल्ट आया है, यहाँ अलीगढ़ के 2-3 असातिज़ा बैठे, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के 10+2 का रिजल्ट आया है, और इसमें टॉप के जो 5 बच्चे हैं वो गैर मुस्लिम हैं, मुसलमान नहीं। ये बता रहे हैं समदानी साहब के 5 नहीं, वो 8 हैं। सीरियल में टॉप से जो 8 बच्चे हैं वो मुसलमान नहीं हैं। आपने इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी बनाई, इतना बड़ा कॉलेज बनाया, इतने आपके बच्चे आते क्यों नहीं हैं? यहाँ आपके साथ किसने दगा किया? यहाँ किसने आपके नंबर काटे? यहाँ किसने आपको पीछे किया? यहाँ किसने आपको हाथ पकड़ के खींचा? यहाँ किसने आपके साथ डिस्क्रिमिनेशन किया? ये तो आपके असातिज़ा है। इससे 2 बातें मालूम होती हैं मेरे दोस्तों, दुनिया में अगर सब कौम बेईमान हो जाएगी तो ये मुसलमान कौम है जो ईमान पे कायम रहेगी, ये साबित करती है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। आपके बच्चों ने अगर मेहनत नहीं की तो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के असातिज़ा आपके बच्चों को नंबर नहीं देंगे, वो हिंदुओं को नंबर देंगे, वो सिखों को देंगे, वो ईसाइयों को देंगे, आपके बच्चों को नंबर नहीं देंगे जब तक आप डिजर्व नहीं करेंगे, फर्स्ट डिजर्व देन डिजायर। तो एक ईमानदारी का सबक हमने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से दिया कि इस साल हमारे बच्चों ने मेहनत नहीं की तो सीरियल से लेकर के 8 बच्चे तक हमने गैर मुस्लिमों को टॉप पे नंबर दिए, हमने अपने बच्चों को नंबर नहीं दिए। हम खैरात नहीं बांटते, एजुकेशन बांटते। दूसरी बात यह है कि शर्म आती है उन माँ बाप के ऊपर जिन्होंने अपने बच्चों को भेजा तालीम हासिल करने के लिए, लेकिन कभी उन्होंने पूछा नहीं पलट के कि तुम्हारी प्रोग्रेस रिपोर्ट क्या है। बेन्याज क्यों हो गए?
आपके कॉलेजेस में गैर मुस्लिम बच्चे दूर से आ जाते हैं, पहले पीरियड में मुसलमान बच्चे नहीं पहुंचते, क्यों नहीं पहुंचते? आप चाहते हैं कि कोई हथेली कोई प्लेट में कोई थाली में सजा करके आपको कुछ दे देगा? दुनिया में कभी होता नहीं। आपको मेहनत करनी पड़ेगी। बेमौजज़ा दुनिया में उभरती नहीं कौमें जो ज़र्ब कलीम ही नहीं रखता वह हुनर क्या? अगर आपके अंदर मेहनत और मुकाबले की सलाहियत है तो आप कामयाबी हासिल कर सकते हैं, लेकिन अगर आप में मेहनत और मुकाबले की सलाहियत नहीं है तो आप पीछे जाना होगा। वक्त का कारवां जब चलता है तो जिसमें चलने की सलाहियत है वो आगे बढ़ जाता है, और जिसमें ये सलाहियत नहीं है वो पीछे नहीं हटता, कारवां उसको कुचलता हुआ आगे बढ़ जाता है, फिर उसकी कोई हैसियत नहीं होती। हजरत मौलाना क्रिसेंट एकेडमी चलाते हैं, एक आईएएस बनाने के लिए कितनी मेहनत करनी पड़ती है, और खुद उस स्टूडेंट को जो आईएएस का इम्तिहान देता है कितनी मेहनत करता है। अकबर इलाहाबादी तो एक कहा करते थे कि शौके लाए लाए सिविल सर्विस ने इस मजनून को, राजवंशी साहब माफ कीजिएगा, अकबर इलाहाबादी साहब का शेर जरा वैसा है कि शौके लाए लाए सिविल सर्विस ने इस मजनून को इतना दौड़ाया लंगोटी कर दिया पतलून को। कितनी मेहनत करता है आदमी, एक सिविल सर्विस को जो पास करता है कितनी मेहनत करता है? क्या आपने अपने बच्चों को माओं और बहनों बताओ कि तैयार किया कि वो इतनी मेहनत करें? अगर मेहनत नहीं करते तो रास्ता छोड़ दें। उनके हिस्से में कूड़ा चुनना है, उनके हिस्से में बर्तन मांजना है, उनके हिस्से में जूते गांठने हैं, और उनके हिस्से में पंचर लगाना है। अगर इन्होंने मेहनत और मुकाबले को अपना लिया कि हमको संघर्ष करना है, हमको मेहनत करनी है, और माँ बाप को ये कहना है कि आपको मेहनत करनी है तो इंशाल्लाह आपके बच्चे आगे बढ़ेंगे। जिन बच्चों के पास 60-65 हज़ार के मोबाइल हम देखते हैं हाथ में, ये एपिल हम देखते हैं इनके हाथ में 60-65 हज़ार 70 हज़ार का आता है, तो हमें अफसोस होता है, काश कि इन माँ बाप ने इन बच्चों को जेवर तालीम से आरास्ता किया होता बजाय इनके हाथ में ये महंगे मोबाइल दे देते। अब ये क्या करेंगे? उनके सीधे साइट देखेंगे, जहन ख़राब करेंगे, कैरेक्टर ख़राब करेंगे, आकिबत ख़राब करेंगे। अगर यही पैसा इनके बच्चों पे खर्च किया जाता, इनके घरों से मदद मिलती, अगर इनके ट्यूशन पे खर्च किया जाता, ये बच्चे आगे बढ़ जाते। मेरे दोस्तों और मेरे अजीजों, एक मिशनरी ज़ील होता है, एक जज्बा और हौसला होता है,